हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों कि अगर आप अपने फेसबुक आईडी को चला रहे हैं दोस्तों और आप किसी का स्टेटस देख रहे हो दोस्तों, आप अगर स्टोरी यहाँ पर तो आवाज़ आ रही है दोस्तों, साउंड आवाज़ आ रही है दोस्तों। और कुछ इस प्रकार हम जैसे कि स्टोरी इतनी सारी इन पर क्लिक करके हम स्टोरी देख रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे कि हम ये स्टोरी देख रहे हैं दोस्तों, इनमें साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आप सुन पा रहे होंगे, जैसे कि हम ये चला रहे हैं तो यहाँ पर साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। तो इसको इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करें, कैसे सोल्व करें, तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कैसे करें, तो चलिए सबसे पहले तो हम चलते हैं अपनी मोबाइल सेटिंग पर। मोबाइल सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर जाना है हमको ऐप्स में जाने के बाद हम दोस्तों यहाँ पर ऐप्स मैनेजमेंट में जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद हम दोस्तों सर्च बार में सर्च कर लेते हैं फेसबुक सर्च करने में इसमें टिक करते हैं। टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर देना है सबको ही, माइक्रोफोन को, नोटिफिकेशन फोन को, सबको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों स्टोरेज में जाते हैं, स्टोरेज क्लियर कर देते हैं। स्टोरेज क्लियर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर स्टॉप कर लेते हैं। फोर स्टॉप करने के बाद दोस्तों यहाँ बैक होते हैं। बैक होने के बाद में आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी दोस्तों। अगर फिर भी नहीं होती आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट, तो करना क्या है, आपको सिंपली आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद में यहाँ पर सर्च करना है, प्ले स्टोर पर जाके फेसबुक सर्च करके यहाँ से अपडेट आ रहा होगा, अपडेट लेना है। अपडेट लेने के बाद में अगर आपकी फिर भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती तो आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। जैसे कि आवाज़ नहीं आती तो स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेके जैसे कोई भी वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है तो स्क्रीनशॉट लेकर आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करना है, यहाँ पर हेल्प एंड रिपोर्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको हेल्प सेंटर में जाना है। हेल्प सेंटर में जाने के बाद में दोस्तों हेल्प सेंटर में सपोर्ट और हेल्प सेंटर में जाकर आपको यहाँ पर लिखा है दोस्तों रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ओके करते हैं। ओके करने के बाद में एक बार और क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर रिपोर्ट प्रॉब्लम का ऑप्शन आया, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आएगा ट्रांसलेशन, इसको इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने में दोस्तों आपको सेलेक्ट कर लेना है क्या प्रॉब्लम आई थी, स्टोरी के रिलेटेड आपको प्रॉब्लम आई तो इस पर क्लिक करना है। स्टेटस अपडेट, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने में दोस्तों यहाँ पर लिख देना है कि डियर फेसबुक दोस्तों यहाँ टाइप करना है डियर फेसबुक थीम माय फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम, और यहाँ पर इसको यहाँ पर अपलोड फ्रॉम जो आपने स्क्रीनशॉट लिया है यहाँ पर टाइप करना है। टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पर डाल देना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सेंड कर देना है। ऊपर की ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर सेंड कर देते हैं। जब जब हम शेयर करेंगे तो यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी दोस्तों। 1 से 1.5 घंटे में अगर आपकी प्रॉब्लम फिक्स आ जाएगी। और यहाँ से करना क्या है, आपको मोबाइल को स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना है दोस्तों, फिर आपको जाकर देख लेना है। और अगर आपके मोबाइल सेटिंग में जाना है वापस एक बार, और जाने के बाद में दोस्तों क्लिक करते हैं हम यहाँ पर यहाँ पर हम जाते हैं मोबाइल के साउंड में, साउंड वाइब्रेशन में, और यहाँ पर जो आवाज़ कम हो रही हो उनको फुल कर लेना है और आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। हम चलते हैं दोस्तों एक बार फेसबुक में अगर कई बार क्या होता है कि कोई स्टंट लगाता है, उनका साउंड ही नहीं हो तो वो भी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर उनमें नहीं आ रही हो तो आपको 2-4 देख लेनी है। तो जैसे मैं ये प्रॉब्लम फिक्स आउट हो चुकी है, आप देख पा रहे होंगे, आपको साउंड में आवाज़ आ चुकी है। तो इस प्रकार आप भी ये प्रॉब्लम फिक्स आउट कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना।